हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने वाला हूं जो कि एक स्काईलूम की तरफ से आता है। उस कीबोर्ड के बारे में आपने शायद सुना हो। ये है SK61। तो ये कीबोर्ड मैंने मैकीज से मंगाया है और इसकी अनबॉक्सिंग तो मैं कर चुका हूँ ऑलरेडी। तो मैं आपको इसके अंदर दिखा देता हूँ क्या क्या मिलेगा। कीबोर्ड में ऑलरेडी टेस्ट कर रहा हूँ। इसके अंदर आप की कैप पुलर और स्विच पुलर मिलेगा इसके अंदर आपको, जो कि इतनी अच्छी क्वालिटी। तो अगर आप बाहर से परचेस करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहता है। देखिए ये रहे दोनों, तो ये दोनों मिलते हैं आपको। और एक आपको मैनुअल मिलती है जिसमें आपको सारे जितने भी कीबोर्ड इनके SK सीरीज़ के, GK सीरीज़ के, सब उनके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। बस इसमें इतना ही है। बाकी मैं आपको कीबोर्ड के बारे में दिखाता हूँ कि उसमें क्या क्या है। तो ये रहा वो कीबोर्ड जो कि मैं ट्राई कर रहा हूँ। तो इस कीबोर्ड के मैं आपको एक फंक्शन की से दिखाता हूँ, आप किस किस टाइप के इसके अंदर इफेक्ट्स यूज़ कर सकते हैं। तो पहला तो आप RGB इसकी चेंज कर सकते हैं, स्टैटिक सारे इफेक्ट्स मिल जाते हैं आपको इसमें। आप इसकी लाइट भी ऑफ कर सकते हैं, साथ में आप की ब्राइटनेस भी कम कर सकते हैं। अगर आपको इसकी मतलब लाइट को बढ़ाना और कम करना है तो आप वो कर सकते हैं। तो मैं तो वैसे ऑफ ही रखता हूँ, यही सही रहता है ऑफ ही। बाकी ये सब चीज़ें कर सकते हैं। और ये रहा आपका Type-C कनेक्टर, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर और बस इतने ही फंक्शंस है इसके अंदर। उसके मैं आपके स्विचेस दिखा देता हूँ एक बार इसको कि क्या क्या है इसके स्विचेस में। मैं आपको इसके स्विचेस दिखा देता हूँ। ये है गेट्रॉन के ऑप्टिकल रेड, जो कि जिसमें आपको 45 ग्राम की फोर्स लगानी पड़ती है और ये 2 मिलीमीटर पे एक्चुएट हो जाते हैं और 4 मिलीमीटर का इसमें टोटल ट्रैवल है। तो ये भी काफ़ी फास्ट है और मतलब काफ़ी अच्छे हैं ये। मैं ये बताऊँ, मेरे को काफ़ी अच्छे लगे ये। और मतलब इसके साउंड टेस्ट भी दिखा देता हूँ आपको। साउंड टेस्ट सुनाता हूँ आपको। मतलब ये काफ़ी स्मूथ है। अगर आप इन्हें लूप कर देंगे तो ये और अच्छे चलेंगे। वैसे काफ़ी सही है अभी भी, बट ये लूप करने पे और अच्छा इनका साउंड आएगा। पर मेरे को तो सही है। लूप के लिए आपको और खर्चा करना पड़ेगा, इससे तो सही है कि ऐसी ठीक है। और बाकी आप दूसरे स्विचेस भी इसमें चेंज कर सकते हो क्योंकि ये हॉट स्वैपेबल है। और जिसके की कैप्स हैं वो ABS हैं, मतलब कि वो PBT की कैप्स नहीं है। तो मतलब इतने अच्छी क्वालिटी का नहीं है पर डिसेंट है, मतलब इतने बेकार भी नहीं है। मेरे को तो सही लगे। जो मेरा पुराना कीबोर्ड था एंटी स्पोर्ट्स का, उससे तो काफ़ी अच्छे हैं। तो मेरे को तो काफ़ी अच्छा लगा कीबोर्ड। और इसके बैक साइड में आपको स्काईलूम का दिख जाएगा सब कुछ लिखा हुआ। और ये GK61, SK61, DK61 सब सेम ही है, उनका केस सबका सेम है। तो बट इसका जो शेप है वो इस तरीके से है कि थोड़ा सा आपको ऊपर का एज मिलता है, तो उससे सही रहता है ये। आप इसको ऐसे यूज़ कर सकते हैं नॉर्मली। बाकी और सारे फंक्शन तो आप सारी जो आपको कीज़ है सब आपको प्रिंट मिलेगी, आपको मतलब ऊपर ही दिख जाएंगी। आपको कुछ वो नहीं है कि अगर आपने लाइट ऑफ कर दी तो आपको दिखेगा नहीं। वैसे की कैप नहीं है इसकी। जो कस्टम वाली जो आती है, जैसे फैंटम ब्लैक वाली रेजर में आती हैं, उनमें तो कुछ लिखा भी नहीं था आप जब तक लाइट ऑन नहीं करोगे। तो आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो। तो कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है। आप इसके काफ़ी सारे स्विचेस में चेंज कर सकते हो। येलो वाले जो गेट्रॉन ऑप्टिकल येलो स्विचेस हैं वो सबसे फास्ट हैं, और सिल्वर वाले भी अच्छे हैं, वो भी फास्ट हैं, वो सेकंड नंबर पे आते हैं। उनमें मतलब फोर्स इतनी है 45 ग्राम, बट वो 1 मिलीमीटर पे एक्चुएट हो जाते हैं। और जो येलो वाले हैं वो भी 1 मिलीमीटर पे एक्चुएट हो जाते हैं, बट उनमें 35 ग्राम की फोर्स लगती है, वो काफ़ी लाइट हो जाते हैं। तो इसलिए सबसे सही सिल्वर वाले हैं। मैंने वो मंगाए हैं वैसे 10 उनको ट्राई करने के लिए। देखते हैं। अभी के लिए तो ये काफ़ी फास्ट है, मेरे को तो काफ़ी अच्छे लगे। बट थोड़े और जल्दी एक्टिवेट हो जाते हैं ना, तो मेरे को स्विच बार दूसरे लेने नहीं पड़ते। और जो मैकीज की वेबसाइट पर आपको डायरेक्ट मिलेंगे नहीं सिल्वर स्विचेस, क्योंकि उन्होंने मतलब डायरेक्ट आपको इसमें लगे हुए नहीं मिलेंगे। कीबोर्ड में आपको अलग से मंगाने पड़ेंगे। उनके पास डायरेक्ट आपको या तो येलो मिलेंगे, रेड और ब्लू मिलेंगे। अगर आपको अलग से चाहिए तो सिल्वर आपको अलग से मंगाने पड़ेंगे, आपको साथ में कीबोर्ड के साथ नहीं मिलेंगे। तो इसलिए मैंने पहले रेड ट्राई करे, अब वो मंगा रहा हूँ, तो उनको ट्राई करूँगा। तो कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है, अच्छा लगा मेरे को। इस प्राइस में सबसे फास्ट कीबोर्ड यही है। हाँ, बस केस भी अच्छा है और काफ़ी वेट भी इसमें काफ़ी ज़्यादा है 60% के हिसाब से। तो मेरे को तो काफ़ी अच्छा लगा कीबोर्ड। तो ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आगे शेयर कीजिए। तो मैं आपसे अगली वीडियो मिलूँगा, शायद स्विचेस के रिगार्डिंग देखते हैं, या फिर हेडफोन का। चलो ठीक है, बाय।